नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल मेजर ऑक्सफोर्ड में। मैं राकेश रंजन। कुछ दिन पहले एक वोटर कार्ड मैंने अप्लाई किया था, जो मैंने बहुत पुराना 2 साल पहले बन गया था। बस मेरे पास एक कार्ड नहीं था, तो मैंने इसको अप्लाई किया था। इसको आने में लगभग 1 सप्ताह का समय लगा है और मुझे कल मिला। आज इसका हम अनबॉक्स करेंगे। इसको मैंने वोटर हेल्पलाइन ऐप के माध्यम से मैंने इसको अप्लाई किया था। इस वीडियो में पूरा हम जानेंगे कैसे आपको मिलेगा, कैसे इसको अप्लाई करना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। तो आप देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पर मेरा एड्रेस रहेगा। इसमें मेरा नाम लिखा हुआ है राकेश रंजन, पिताजी का नाम है सुरेश। यहाँ पर मेरा पूरा एड्रेस रहेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल ही इसको पैकिंग इसको हम खोल कर देखेंगे। हालांकि मैंने पहले इसका अनबॉक्स कर लिया था। सबसे पहले इसको हम निकालेंगे, इसको बाहर निकालेंगे। यहाँ पे मेरा एड्रेस रहेगा और यहाँ पे जो मेरा ईपिक नंबर है और ये मकान नंबर और ये बिहार का कोड है BH15। मैं बिहार का रहने वाला हूँ। इसे मैंने वोटर हेल्पलाइन ऐप के माध्यम से मैंने इसे अप्लाई किया था। अभी इंस्टॉल कर सकते हैं वोटर हेल्पलाइन ऐप, इसका लोगो यही है। और फाइनली आपका मेरा ये रहा मेरा कार्ड। ये मेरा कार्ड है, इसको अभी हम निकालेंगे। इस पर पूरा इस पर दिशा निर्देश बताया गया है कि आप अपने भी किसी भी उम्मीदवार को सोच समझ कर वोट दें। सब यहाँ पे मेरा ट्रैकिंग नंबर है, पोस्ट ऑफिस का एड्रेस हो गया, ये सब रहेगा। और फाइनली अब मेरा ये रहा मेरा वोटर कार्ड। ये मेरा फ़ोटो है, मेरा नाम है, पिताजी का नाम, और ये मेरा डेट ऑफ बर्थ पाछे है यहाँ पर 22 साल। और ये आपका एड्रेस रहेगा। इस पर निर्वाचन अधिकारी जी का साइन है इस पर। काफ़ी अच्छा है, अभी अप्लाई कर सकते हैं वोटर हेल्पलाइन ऐप के माध्यम से। बिल्कुल आसान ही है। आपको अप्लाई करने के लिए एक मोबाइल नंबर की आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहले आपको उसमें ID बनाना पड़ेगा। बिल्कुल आसान है। मोबाइल नंबर के पास एक OTP आएगा। OTP डाल करके आप 7-8 अंक वाला पासवर्ड बना लेंगे। तो उसके बाद उसमें ऑप्शन आएगा इसको अप्लाई करने का, और रीजन आपको देना होगा माई कार्ड हैज बीन लॉस्ट, यानी मेरा कार्ड टूट चुका है। तो अप्लाई करने से 7 से 10 दिन के अंदर आपके पास पोस्ट ऑफिस द्वारा ये रिसीव हो जाएगा। बिल्कुल लिफाफा यह खाली है, ज़्यादा कुछ नहीं, ये सब आपको मिलता है। आपका ये PVC कार्ड है, काफ़ी अच्छा है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अब किसी दूसरी वीडियो में हम ऐप के बारे में बताएंगे कि किसी वोटर कार्ड में अगर किसी का कुछ गलत हुआ है तो उसको सुधार कैसे करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।